ओके गाइस, दोस्तों अगर आप लोगों के पास आईफोन है उसमें आपको लो साउंड प्रॉब्लम देखने की मिल रही है और आप लोग यहां से इसे ठीक नहीं कर पा रहे हैं, तो आज की इस वीडियो में आपको कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट सेटिंग्स बताने वाला हूं जिनको आप लोग यूज करके यहां पे इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों चलते हैं वीडियो की तरफ बिना किसी देरी के साथ। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने से पहले यहां पे जान लेते हैं ये प्रॉब्लम हमें देखने की कैसे मिलती है। तो यहाँ पे जो मेन रीजन होता है लो साउंड प्रॉब्लम का आईफोन में, तो वो यही होता है कि आपके स्पीकर्स में यहाँ पे डस्ट हो जाती है और हमें पता नहीं चलता है, इसकी वजह से लो साउंड होती है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको जो हमारा पहला स्टेप है, यहाँ पे आपको एक ब्रश लेना है जिसको हल्का से आपको यहाँ पे भिगा लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको जेंटली इनमें आपको रफ करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको डस्ट यहाँ पे आपको निकलती हुई दिखेगी। तो यहाँ पे आप लोग ईयर स्पीकर में भी कर सकते हैं, यहाँ से आपको साउंड क्लियर करना है और यहाँ से मेन स्पीकर्स को यहाँ पे आप लोग कवर रिमूव करके यहाँ से आपको साफ करना है। लोग जो मेन स्पीकर होता है वहां से आप लोगों को डस्ट निकालना है। उसके बाद जो यहाँ पे हमारा नेक्स्ट स्टेप है इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का, तो यहाँ पे आप लोगों को चेक करना है कि ये प्रॉब्लम आपके स्पीकर्स की है या फिर किसी ऐप के बग की वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है। तो यहाँ पे आप लोग डिफरेंट ऐप्स में जाके ये प्रॉब्लम को सॉल्व देख सकते हैं कि ये ऐप में प्रॉब्लम है या फिर आपके स्पीकर में ही प्रॉब्लम। तो आप लोग डिफरेंट ऐप्स में जाके म्यूजिक सुन के या फिर कुछ भी रील्स देख के आप लोग ये पता लगा सकते हैं कि किसी ऐप में प्रॉब्लम है या फिर आपके स्पीकर्स में प्रॉब्लम है। तो हमारे यहाँ पे थर्ड सेटिंग है इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। सेटिंग्स में जाना है, सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे आपको आना है एक्सेसिबिलिटीज में। एक्सेसिबिलिटीज में जाने के बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलता है ऑडियो एंड विजुअल्स। ऑडियो एंड विजुअल्स में जाने के बाद यहाँ पे आपको हेडफोन रिकमेंडेशन देखने को मिलता है, आपको इसे टॉगल ऑन करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको वोकल रेंज पे टैप कर देना है और यहाँ से स्ट्रॉन्ग पे आपको सिलेक्ट करके रखना है। तो हमारा फोर्थ स्टेप है, आपको देखना है कि यहाँ पे आपका म्यूट बटन ऑफ या ऑन हो। यहाँ पे आप लोग को ऑन करके रखना है क्योंकि इसकी वजह से भी हमारे आईफोन में लो साउंड प्रॉब्लम देखने की मिलती है। तो यहाँ पे आपका म्यूट बटन हमेशा अप रहना चाहिए। तो हमारा पे फिफ्थ स्टेप है, आपको जाना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पे आपको साउंड एंड हैप्टिक्स में जाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको वॉल्यूम यहाँ पे कम या ज्यादा देखने को मिलता है, तो आपको इसे फुल कर देना है। फुल करने के बाद यहाँ पे आप लोगों को चेक करना है कि आपके आईफोन में वॉल्यूम यहाँ पे वॉल्यूम की साउंड कैसी आ रही है। तो यहाँ पे आप लोगों को फुल कर देना है। उसके बाद देखना है कि आपके आईफोन में प्रॉब्लम सॉल्व हुई कि नहीं। यहाँ पे सिक्स सेटिंग है, यहाँ पे आप लोग को चेक करना है कि आपके आईफोन में कोई भी यहाँ पे ब्लूटूथ से आपका डिवाइस कनेक्ट ना हो। तो क्योंकि हमें काफी टाइम पता नहीं चलता है कि हमारे आईफोन में कोई भी डिवाइस कनेक्ट हो जाता है, तो उसकी वजह से भी हमें काफी बार पता नहीं चलता है कि हमारे आईफोन में आवाज आ रही है कि नहीं। तो यहाँ पे आप लोग ब्लूटूथ ऑफ करके रखें, जब आपको जरूरत हो जब आप लोग कनेक्ट करें। और यहाँ पे सेवंथ है जो लास्ट सेटिंग है, यहाँ पे आपको चेक करना है कि आपके आईफोन में जो सॉफ्टवेयर वर्जन है वो अप टू डेट होना चाहिए, क्योंकि हमारे जो लेटेस्ट वर्जन होते हैं उनमें काफी सारे बग्स फिक्स करे जाते हैं। वो साउंड से रिलेटेड भी होते हैं और काफी सारी नेटवर्क से भी रिलेटेड होते हैं। तो यहाँ पे हमेशा मेक श्योर करके रखें कि आप लोग जब भी अपने आईफोन पे हो तो यहाँ पे अप टू डेट होना चाहिए आपके आईफोन, तो आपको कम प्रॉब्लम देखने की मिलेंगी। हमेशा मेक श्योर करके रखें कि आपके आईफोन में लेटेस्ट वर्जन ही चले। और इन सेटिंग्स के बाद भी अगर आपके आईफोन में ये लो साउंड की प्रॉब्लम देखने की मिल रही है, तो यहाँ पे आप लोग विजिट कर सकते हैं एप्पल स्टोर को या फिर यहाँ पे आप लोग ऑनलाइन फीडबैक दे सकते हैं एप्पल पे। तो इन प्रॉब्लम को वहां से आप लोग सॉल्व करवा सकते हैं। ये थी कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट सेटिंग जो कि आपको ट्राई करनी है। अगर आपकी प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व होती है तो आपको कमेंट में जरूर बताना है कि आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है। और दोस्तों चैनल पे आप लोग पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन कर लेना, क्योंकि आपके लिए ऐसी रोज इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं लाता रहता हूँ। तो दोस्तों मैं मिलता हूँ तुम्हें अगली वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, वंदे मातरम। अपना ख्याल रखिए।